पूज्य श्रद्धेय बैजू भाई, बघेली साहित्य के मूर्धन्य कवि, जिन्हें विश्वविद्यालय में पढ़ा भी जाता है और जिनकी कविताओं पर शोध भी किया जा रहा है विद्यार्थियों के द्वारा, सम्माननीय मैथिली शरण शुक्ल मैथिल जी, हमारे माननीय अतिथि और हमारे अग्रज भैया अवधेश तिवारी जी, रवि तिवारी जी, हमारे प्रिय विकास जी, भैरव भैया, लक्ष्मीकांत पंडित जी और श्री राम नरेश तिवारी जी, हमारे बड़े भैया, जिनके हेतु से आज इस आयोजन में हम सब लोग उपस्थित हैं। आइए दो रचनाएं आपके बीच रखते हैं। एक एकदम नई रचना आपके बीच, बिल्कुल नई ताजा तरीन रचना आपके बीच रखते हैं। प्रायः मां पर बहुत कुछ लिखा जाता है, लिखा जाता रहा है, लिखा जाता रहेगा, लेकिन पिता की भी एक भूमिका है परिवार के अंदर जिस पर बहुत कम लिखा जाता रहा है, बहुत कम लिखा जाता है। तो मैं पिता की भूमिका पर, चूंकि यहाँ एक आध्यात्मिक वातावरण है, इसलिए इस वातावरण में मैं समझता हूँ कि जो पिता का जो साया है, पिता की जो भूमिका है, वो कितनी महत्वपूर्ण हो सकती है। जरा हम अपने पिता को स्मरण करें, और खास तौर पर जिन के सर से पिता का साया उठ गया है, वो पिता की अनुपस्थिति को कैसे महसूस करते हैं, वो लोग अनुभव करेंगे। और ये मेरी गीत मैं गा के बहुत कम पढ़ता हूँ, लेकिन मैं ये भी कोशिश करूंगा। पिता पुण्य है, पिता धन्य है, दृढ़ अनुशासन है। पिता पुण्य है, पिता धन्य है, दृढ़ अनुशासन है। पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। पिता पुण्य है, पिता धन्य है, दृढ़ अनुशासन है। पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। पिता रहे घर पास विधाता रूठ नहीं पाता। पिता रहे घर पास विधाता रूठ नहीं पाता। पिता रहे तो हर मुश्किल का तोड़ निकल आता। पिता रहे घर पास विधाता रूठ नहीं पाता। पिता रहे तो हर मुश्किल का तोड़ निकल आता। पिता रहे तो माँ खुशियों के मोती बोती है। पिता रहे तो माँ खुशियों के मोती बोती है। पिता रहे तो बिटिया गहरी नींद में सोती है। पिता रहे तो माँ खुशियों के मोती बोती है। पिता रहे तो बिटिया गहरी नींद में सोती है। पिता रहे तो घर में खुशहाली का मौसम है। पिता रहे तो घर में खुशहाली का मौसम है। नए नए पकवान हंसी ताली का मौसम है। ईश्वर का ही रूप पिता, ईश्वर का ही रूप पिता, गीता रामायण है। पिता जेठ सा तप कर भी, पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। पिता पुण्य है, पिता धन्य है, दृढ़ अनुशासन है। पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। एक बंद और है। पिता पढ़ाते पाठ सदा, पिता कैसा भी हो स्वयं के आचरण में, लेकिन अपने बच्चों को हमेशा वो सही रास्ता बताना चाहता है। पिता पढ़ाते पाठ सदा, पढ़ने श्रम करने के। पिता पढ़ाते पाठ सदा, पढ़ने श्रम करने के। पिता पढ़ाते पाठ सभी से मिलकर रहने के। पिता पढ़ाते पाठ सदा, पढ़ने श्रम करने के। पिता पढ़ाते पाठ सभी से मिलकर रहने के। पिता पढ़ाते जिम्मेदारी भाईचारा बिना कहे। पिता पढ़ाते भाईचारा जिम्मेदारी बिना कहे।
पिता पढ़ाते कर्म योग का पाठ हमेशा बिना कहे। पिता पढ़ाते अनुभव की पोथी के सारे पाठ। पिता पढ़ाते देवों का कैसे हो पूजा पाठ। तो पिता द्वार की शोभा है, तो पिता द्वार की शोभा है, बगिया का चंदन है। पिता द्वार की शोभा है, बगिया का चंदन है। पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। पिता धन्य है, पिता पुण्य है, दृढ़ अनुशासन है। पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। पिता जेठ सा तप कर भी बच्चों का सावन है। ये पिता पर छोटी सी रचना मैंने आप सबके सामने रखी, और एक छोटी सी गजल जो मेरा मूल स्वर है। मैं मूल रूप से गजल हमारा लिखने का मेरा मूल स्वर है, इसलिए मैं एक छोटी सी गजल के कुछ शेर में रख देता हूँ। ये गीत तो मेरी नई प्रैक्टिस है, जो अभी आपके सामने मैंने प्रस्तुति दी है, मेरी नई प्रैक्टिस है। इस अंदाज में मैं लिखता पढ़ता कम हूँ, पर चूंकि आज का अवसर ऐसा है कि मुझे उस कविता तक जाना पड़ा। आइए, मेरा मूल स्वर है कुछ गजलें लिखने का, तो उसके कुछ शेर आपके सामने रखता हूँ। जमाने में बड़े लोगों का टोटा हो गया है। जमाने में बड़े लोगों का टोटा हो गया है, बड़ा दिखने की कोशिश में वो छोटा हो गया। जमाने में बड़े लोगों का टोटा हो गया है, बड़ा दिखने की कोशिश में, बड़ा दिखने की कोशिश में वो छोटा हो गया। मैं कब से चीखता चिल्ला रहा हूँ भीड़ में, क्या यहाँ बहरों का कोटा हो गया? मैं कब से चीखता चिल्ला रहा हूँ भीड़ में, क्या यहाँ बहरों का कोटा हो गया है? सुना है भाषणों में वो बड़े दिल के हैं मालिक। सुना है भाषणों में वो बड़े दिल के हैं मालिक। हमारे रहनुमा का दिल भी मोटा हो गया है। हमारे रहनुमा का दिल भी मोटा हो गया है। बहुत तरकीब से हमने जिसे अब तक संभाला, बहुत तरकीब से हमने जिसे अब तक संभाला, जरूरत आने पर वो कैसे खोटा हो गया। जरूरत आने पर वो कैसे खोटा हो गया है। और मतलब सुनिए कि चलो फिर लौटते हैं ख्वाहिशों की बस्तियों में। चलो फिर लौटते हैं ख्वाहिशों की बस्तियों में। ये अपना शहर सचमुच में ही छोटा हो गया है। ये अपना शहर सचमुच में ही छोटा हो गया है। और एक छोटी सी कविता के बाद मैं अपना स्थान ग्रहण करूंगा। कि कवि किस प्रकार से अपनी रचना लिखते हैं, उनके अंदर क्या विचार भाव आते हैं, किस प्रकार से एक रचना बनती है, उसकी एक चित्र मैं आप सबके सामने रखना चाहता हूँ, फिर अपना स्थान ग्रहण करूंगा। कि शब्दों की सुरभित बगिया से, रवि भैया, शब्दों की सुरभित बगिया से कुछ शब्द सुनहरे चुन चुन कर। शब्दों की बहुत बड़ी बगिया है। शब्दों की सुरभित बगिया से कुछ शब्द सुनहरे चुन चुन कर, भावों के धागे के गुच्छे चिंतन की सुई नुकीली कर। शब्दों की सुरभित बगिया से कुछ शब्द सुनहरे चुन चुन कर, भावों के धागे के गुच्छे चिंतन की सुई नुकीली कर, कुछ शब्द हार गढ़ने की प्रतिपल कोशिश करता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। शब्दों के सुरभित बगिया से कुछ शब्द सुनहरे चुन चुन कर, भावों के धागे के गुच्छे चिंतन की सुई नुकीली कर, चिंतन की सुई नुकीली कर, कुछ शब्द हार गढ़ने की प्रतिपल कोशिश करता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। देश और परिवेश देखकर जनगण मन की क्लेश देखकर, शब्द को देखें, देश और परिवेश देखकर जनगण मन के क्लेश देखकर, निज भावों से पिरो कर कुछ नवसृष्टि विशेष देखकर, निज भावों से पिरो कर कुछ नवसृष्टि विशेष देखकर, मानस पटल हृदय स्थल की हलचल सुन लिखता रहता हूँ। मानस पटल हृदय स्थल की हलचल सुन लिखता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। तोड़ सभी कारागारों को अंदर बाहर अंधियारों को, नहीं मानता जब मेरा मन आडंबर के व्यवहारों को।
तोड़ सभी कारागारों को, अंदर बाहर अंधियारों को, नहीं मानता जब मेरा मन आडंबर के व्यवहारों को, तो शब्द शक्ति का आवाहन कर नए मंत्र रचता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। तोड़ सभी कारागारों को, अंदर बाहर अंधियारों को, नहीं मानता जब मेरा मन आडंबर के व्यवहारों को, शब्द शक्ति का आवाहन कर नए मंत्र रचता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। इस जीवन का सार प्रेम है। पूज्य गुरुदेव बताते हैं इस जीवन का सार प्रेम है, हम सबका आधार प्रेम है। रिश्ते नाते दुनियादारी इन सब में सच मात्र प्रेम है। इस जीवन का सार प्रेम है, हम सबका आधार प्रेम है। रिश्ते नाते दुनियादारी इन सब में सच मात्र प्रेम है। इसके सम्मुख नतमस्तक हो, इसके सम्मुख नतमस्तक हो, अभिनंदन करता रहता हूँ। पता नहीं है मंजिल फिर भी मैं अक्सर चलता रहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।